नमस्कार, ग्रीन किचन में आपका स्वागत है। ग्रीन किचन में आज हम सर्दी, खांसी, जुकाम, बंद नाक के लिए एक रेमेडी देखेंगे। ये रेमेडी आसानी से घर पे पड़ी चीज़ों से बन जाएगी और ये बहुत इफ़ेक्टिव है। एंटीबायोटिक से भी ज़्यादा इसका इफेक्ट है, तो एक बार आप ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करें। साथ साथ आपको कुछ टिप्स ध्यान में रखनी है, वो मैं ड्रिंक बनाने के बाद ज़रूर बताऊंगी। एक बर्तन में 1 गिलास पानी डालेंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा छोटे टुकड़ों में काट लिया है, तो इसे हम डाल देंगे। आप इसे कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। 2 लौंग लिए हैं, इसे भी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने 4 से 5 तुलसी के पत्ते धो के साफ कर लिए हैं, तो इसे हम तोड़ के डाल देंगे। थोड़े से काली मिर्च के दाने लिए हैं, तो इसे हम कूट के डाल देंगे। और 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। मिला देंगे इसे अच्छे से। अब हमें इसे ढककर 10 से 15 मिनट तक मध्यम आंच पर उबालना है। जब तक कि 1/4 गिलास पानी हो जाए तब तक हमें इसे उबालना है। ढकने से इसके जो अर्क है वो बाहर नहीं निकल जाते हैं, इसमें ही रहते हैं, इसलिए ढकना जरूरी है। तो ये देखिए, मिश्रण 1/4 तक बच जाए तब तक हमने इसे उबाल लिया है। इसके बाद गैस बंद करके थोड़ा सा ठंडा किया है। इसके बाद इसे छान लिया है। अभी भी ये गुनगुना है। बस उसी स्टेज पे हमें इसमें डालना है थोड़ा सा नींबू का रस और 1 चम्मच शहद यानी कि हनी। अच्छे से मिला देना है। इसे हमें गुनगुना ही धीरे धीरे करके पी जाना है। तो लीजिए, तैयार है हमारी कफ एंड कॉमन कोल्ड की रेमेडी। साथ साथ कुछ बात ध्यान में रखनी है। आपको हल्के गर्म पानी से नहाना है। दूसरी बात ये कि आपको पैरों को ठंडा नहीं रखना है। आपको पैरों में सॉक्स पहन के रखने हैं। ब्रेकफास्ट में आपको भुने हुए चने खाने हैं, या तो फिर आपको हल्की सी भूख लगे तब भुने हुए चने खाइए। भुने हुए चने कफ और म्यूकस को खींच लेता है। इससे आपके जोड़ों के दर्द में भी राहत रहेगी। आपको जब भी प्यास लगे तब हल्का गर्म पानी पिए, जब तक आपको सर्दी खांसी बंद ना के, और इससे आगे फीवर भी आ सकता है। तो आपको दूध और दूध से बनी चीज़ों से दूर रहना है। दूध क्या करता है? दूध ज़्यादा म्यूकस बनाता है, तो आपको दूध और दूध से बनी चीज़ों से दूर रहना है। अगर आपको बिना दूध वाली चाय पसंद नहीं है तो आप थोड़ा सा दूध चाय में डाल सकते हैं, लेकिन आप हल्दी डाल के जो दूध ले रहे हैं, इससे अच्छा है कि आप दूध ना लें। आपको मैं जो ड्रिंक बताऊँ वो बनाकर आप पिए तो ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। तो हमने जो ड्रिंक बनाई इसे आपको सुबह खाली पेट लेना है, और महत्तम फायदे के लिए इसके 1 घंटे के बाद ही कुछ खाइए या पिए। इसके अलावा आपको दिन में कम से कम 2 बार स्टीम लेनी है। स्टीम यानी कि नास, भाप। आपके बंद नाक को खोलने के लिए स्टीम बहुत ज़रूरी है। स्टीम लेने के लिए बाजार में स्टीमर मिल जाते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन भी स्टीमर मिल जाते हैं। आपको 10 से 15 मिनट तक स्टीम लेनी है। स्टीमर में हो सके तो अमृत धारा के 2 से 3 ड्रॉप्स डालें। ये अमृत धारा एक हर्बल रेमेडी है, तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दी है। आप एक बार इसे मंगवा कर जरूर ट्राई करें। अगर आपको सर्दी खांसी रहती है, बार बार होती है, तो इससे आप बाम की तरह मसाज भी कर सकते हैं नाक, गले और चेस्ट में। रात को सोने के समय अगर आप इससे मसाज करेंगे तो बहुत फायदा रहेगा। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप छोटे से पतीले में पानी गर्म करके इसमें अमृत धारा या तो बाम, कोई भी विक्स वगैरह कोई भी बाम जो आप यूज़ करते हैं, उसमें थोड़ा सा डाल दीजिए। फेस को कवर करके आप भाप लीजिए उसकी, जिससे आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक खुल जाएगा, कफ म्यूकस पिघल जाएगा और आपको बहुत अच्छा लगेगा। 10 से 15 मिनट तक आपको ऐसा करना है, लेकिन ध्यान रखें कि आपको आँखों को कवर करनी है, आँख बंद रखनी है ताकि डायरेक्ट स्टीम आँख में ना आए। साथ साथ दूध और तली हुई चीज़ों से भी आपको दूर रहना है। अगर आपको बिना दूध के नहीं चलता है तो आप चाय में दूध ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा ही डालें। अगर आप चाय पी रहे हैं तो उसमें भी इलायची, लौंग, काली मिर्च, अदरक वगैरह कूट के डालें। ऐसी गरम मसाले वाली चाय भी बहुत राहत देती है।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगा ये हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना है कि सब्सक्राइब आपको एक ही बार करना है, अगर आप बार बार करेंगे तो अनसब्सक्राइब हो जाएगा, इसलिए एक ही बार सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें। और नेक्स्ट वीडियो हम किस पे बनाए आप वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि दूसरे लोगों को भी इसका फ़ायदा मिले। ये रेमेडी बहुत कारगर है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। फिर मिलेंगे कोई रेसिपी या रेमेडी के साथ ग्रीन किचन में। तब तक के लिए नमस्कार।